क्या आपने कभी नोटिस किया है कि मेरा कैडबरी चॉकलेट का फ्रिज हमेशा इतना भरा हुआ और परफेक्टली ऑर्गेनाइज कैसे रहता है? आज इसी का राज बताता हूँ। मेरा सुबह-सुबह का सबसे पहला स्टॉक हमेशा से ब्रेड ही होते हैं। उसके बाद केक वाले भैया फ्रेश केक्स लेकर आ जाते हैं। आज एक कस्टमर के लिए स्पेशल रेड वेलवेट केक भी बनवाया था। फिर आया कैडबरी का स्टॉक। गर्मी ज़्यादा होने की वजह से सारी चॉकलेट्स को तुरंत फ्रिज में सेट करना पड़ता है, वरना मेल्ट होने का रिस्क रहता है। और यह कैडबरी के मर्चेंडाइजर, इनका काम होता है हर वीक आकर कैडबरी की विंडो और फ्रिज को परफेक्टली सेट करना, ताकि सारी चॉकलेट अच्छे से डिस्प्ले हो सके, देखने में और भी अट्रैक्टिव लगे। सच कहूँ, मेरा कैडबरी का फ्रिज हमेशा क्लीन और ऑर्गेनाइज इन्हीं की वजह से रहता है। आपको ये प्रोसेस कैसा लगा, कमेंट्स में जरूर से बताना।